الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں بزرگوں اور عزیز بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی بڑائی و بزرگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں پیدا کیا دین اسلام سے مالا مال فرمایا پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بے مثال شخصیت اور انبیاء کے امام کا ہم اور آپ کو امتی بنایا اور ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جن کے جیسا اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں میں کسی اور کو نہیں بنایا جو دوستوں کے نزدیک بھی محبوب تھے انصاف پسند دشمن بھی آپ کی تعریف کرنے پر مجبور تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے نام بھی دیا تو محمد کا نام دیا جس کا معنی ہی یہ ہے کہ ایک ایسا انسان کے جو صرف تعریف کے قابل ہے حاضرین گرامی آپ حضرات اس واقعے سے واقف ہیں کہ ابھی تین دن قبل بلکہ دو دن گزرے ہیں ہمارے ہی اپنے شہر بنگلور کے اندر
एक जालिम ने, एक ऐसे शख्स ने जिसने नबी को कभी पहचाना नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार पर कीचड़ उछाली। बात अगर ऐसी होती कि वाकई सच्चाई से ताल्लुक रखती तो बात कुछ और होती। आदमी झूठ बोले और झूठ भी किरदार पर बोले, और वो भी ऐसी शख्सियत के बारे में बोले जो खुद उसकी मोहसिन है। आज वो इंसान भी इसका इनकार नहीं कर सकता कि इस मुल्क पर इस्लाम के आने के बाद कितने एहसानात यहाँ की इंसानियत पर हुए। उसने इस्लाम कबूल नहीं किया है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ की गैर मुस्लिम आबादी पर इस्लाम के जो एहसानात हैं, बिलवास्ता तौर पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुल्क के भी मोहसिन हैं। अल्लाह ताला का जो एहसान बंदों पर नबी अलैहिस्सलाम की शक्ल में हुआ है, हर इंसान तक उसका फैज पहुंच रहा है। अब ये फिर इंसान की अपनी खुशकिस्मती की बात है कि उनको पहचान कर आगे बढ़े और उनको अपना रहनुमा मान ले, उनका उम्मती बन जाए, अल्लाह ताला की बंदगी करने वाला मुसलमान बन जाए। लेकिन हुआ ये कि एक इंसान ने बदबख्ती की, सोशल मीडिया पे जिस तेजी से खबर फैली, होना ये चाहिए था कि इंतजामिया को, पुलिस को, इदारों को मालूम है ये मामला पहली बार नहीं, और जब भी इस किस्म की कोई शरारत होती है तो फसाद जन्म लेता है। जो फसाद पर कंट्रोल करने के जिम्मेदार थे, उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि वक्त रहते हुए फौरी तौर पर कार्रवाई करके इस पर कार्रवाई होती तो वो सब कुछ न होता जो आज हम और आप देख रहे हैं। 3 से 3.5 घंटे तक मामले को टालते रहने का नतीजा ये हुआ। इंसान तो अपने आप को गाली बर्दाश्त नहीं करता, नबी को गाली कैसे बर्दाश्त करेगा। कोई इंसान अपने मां बाप के हक में बुरी जबान नहीं सुनना चाहता, अपने नबी के बारे में कोई कैसे सुन सकता है। इसमें कोई गलत नहीं कि मुसलमान के दिल के अंदर वो जज्बात हैं कि वो अपने नबी के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार है, लेकिन चंद जिम्मेदारों की नाअहली का नतीजा ये हुआ कि उनके नाअहली के नतीजे में वो शर जन्म लिया कि जिसके नतीजे में आगजनी के वाकियात भी हुए। 3 कीमती जाने गई, और उसके बाद से पकड़ दकड़ का जो सिलसिला चला है अब तक चला आ रहा है। और वो लोग जिन्होंने फितना बपा किया था वो तो कहीं अपनी हिफाजत में बैठे हुए हैं, लेकिन बेचारे गुनहगारों को, बेचारे बेगुनाह मुसलमानों को आज कोठरियों में डालने भरने की एक किस्म की मामला चल रहा है। हाजीने गिरामी, ये बात याद रखें, हम और आप जब कभी इस किस्म के हालात से गुजरते हैं तो हमारे सामने बड़ी जिम्मेदारियां होती हैं कि हम और आप इन हालात में कैसे रिएक्ट करें, कैसे हम और आप अपना मौकिफ इख्तियार करें। इसलिए कि हम इस मुल्क के पुरअमन शहरी भी हैं, लेकिन हम उससे पहले मुसलमान हैं, और मुसलमान होने की हैसियत से यह सच्चाई है कि दीन, दीन इस्लाम हमें हमारी जानों से ज्यादा अजीज, हमारे अपने वालिदैन से ज्यादा अजीज है। नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हमारा दीन व ईमान है, और नबी की तालीम के मुताबिक हम अपनी जान, अपने माल, अपनी औलाद से बढ़कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। और अगर ऐसा कोई मामला होता है तो उससे तकलीफ महसूस करना यह हमारा फितरी हक है। इस हक पे कोई कानून पाबंदी नहीं लगा सकता, और इसे कोई जुर्म समझे तो समझे, हम मुजरिम हैं, लेकिन हम इससे दस्तबरदार नहीं हो सकते। लेकिन वहीं ये बात भी हम और आपको याद रखनी चाहिए कि इस्लामी शरीयत हम और आपके सामने एक ऐसी शरीयत है जो किसी भी कानून से बेहतर हमारे आपके सामने मामलात का सामना करने और उससे निपटने का उसलूब और तरीका सिखाती है। हम जालिम के हक का हाथ पकड़ते हैं, लेकिन जुल्म के मुकाबले में जुल्म करने वाले कभी नहीं हुआ करते। हम जालिम के खिलाफ उसके कार्रवाई के सिलसिले में अपनी मेहनत जरूर करते हैं, लेकिन एक के जुर्म की सजा 10 लोगों को देना इस्लाम ने हम और आपको यह नहीं सिखाया है। भाइयों, यह बड़ा नाजुक मसला होता है। एक तरफ अकीदत होती है, दूसरी तरफ शरीयत इस्लामिया की तालीमात होती हैं। आदमी अकीदत की रौ में बह जाए, अल्लाह ताला की शरीयत की मुखालफत पे आ जाता है। और कभी ऐसा भी होता है कि तीसरी तरफ कुछ लोग मसलहत पसंद होते हैं, उनकी मसलतों के साथ अगर जाते हैं तो या तो शरीयत पामाल होती है या नबी की अकीदत पे आंच आती है।
یہ عقیدت کا، یہ شریعت کا، یہ مصلحت کا جو معاملہ ہے، اس میں جب تک توازن نہیں ہوگا اور عقیدت اور مصلحت ان دونوں کو شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کے تابع نہیں رکھیں گے، یقین مانیے ہم اور آپ ایسے معاملات کا صحیح ڈھنگ سے سامنا نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے بھائیوں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں، مختصر الفاظ میں آپ کے سامنے کچھ بنیادی تعلیمات کی صرف یاد دہانی کروا دیتا ہوں۔ اللہ نے چاہا تو کبھی تفصیل کے ساتھ اس پہ بات ہوگی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں صرف چند باتیں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی زندگی ہی میں، اللہ کے نبی کی زندگی ہی میں یہ ضمانت دی تھی، انا کفیناک المستہزئین، اللہ کے نبی آپ کے لیے جو لوگ مذاق اڑانے والے، ٹھٹا کرنے والے، آپ پر تان و تشنیع کرنے والے، یہ آپ کے ساتھ گستاخی کرنے والے جائیں، گستاخوں کے لیے آپ رہے نہ رہے، کوئی اور رہے نہ رہے، اللہ تعالیٰ آپ کی طرف سے کافی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ضمانت دی، اللہ تعالیٰ نے کہا میں کافی ہوں، ہم کافی ہیں آپ کی طرف سے۔ سبحان اللہ، گستاخ رسول اللہ کے نبی کا صرف گستاخ نہیں ہوتا، وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینے والا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وعدہ کیا، اور اس وعدے کا عملی مظاہرہ تاریخ اسلام میں بڑی تفصیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے گستاخان رسول کے خلاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے سامنے ایسے نمونہ عبرت ان کو بنایا کہ وہ رہتی دنیا تک کے لیے ایک یادگار بن گئے، اور اگر کوئی آدمی جان لے گا تو پھر وہ آدمی اپنی اس جرت سے یا اس جیسی کوئی اور جرت کرنے سے پہلے فرصت میں پیچھے ہٹائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کافی ہونے کے لیے جو ترتیبات ذکر کی، کئی پہلو ہیں اور ہر ایک کی مثالیں دسیوں ہیں، میں دو تین صرف آپ کے سامنے آج ذکر کروں۔ سب سے پہلا مسئلہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا مسئلہ یہ کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو اتنا غیر معمولی بنایا، اس قدر زیادہ اونچا اٹھایا، اس قدر زیادہ اونچا اٹھایا کہ ہر آدمی ان پر گالی گلوچ کرنے والا، مثال اس کی ویسی ہے جیسے کوئی سورج کی طرف دیکھ کر، چاند کو دیکھ کر چاند پہ تھوکنا چاہے تو تھوک اسی کے منہ پہ آ کے گرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مجروح نہیں ہوگی، اس لیے کہ دوست و دوست سے دشمنوں نے ان کے درمیان رہ کر دیکھا۔ اور آج مائی عائشہ کے واقعے کو لے کر جس ظالم نے یہ کام کیا، اسے اپنے نقش قدم پر مشرک یہ بھی ہے، اس زمانے کے جو مشرک تھے ان کو بھی دیکھ لینا چاہیے، تم سے زیادہ عقل مند وہ تھے، انہوں نے کبھی اس واقعے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر طعن و تشنیع کا ذریعہ نہیں بنایا۔ وجہ کیا تھی؟ وہ جانتے تھے کہ یہ معاملہ ایسا ہے کہ جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کسی قسم کے قصوروار نہیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مائی عائشہ کے ساتھ نکاح کا معاملہ ہو، شادی بیاہ کا معاملہ ہو، اس سماج کے، اس زمانے کے دستور کے مطابق ہوا تھا، ایک اللہ کے نبی نہیں تھے، پورا عرب معاشرہ ویسے کیا کرتا تھا۔ اور یہ بات یاد رکھو، عرب معاشرہ ہی نہیں، آج تم جن کی نسل ہو، تمہارے آبا و اجداد میں جا کر دیکھو، جنہیں تم نے خدا کہا ہے، تمہارے نام کے خدا جو تھے وہ تک اسی قسم کے کام کرتے رہے، بلکہ اس سے زیادہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے باقاعدہ نکاح کیا ایک لڑکی سے، تمہارے خداؤں کے نام پر جو خدا بھی نہیں ہے، تمہارے اپنے جھوٹے دعوے ہیں، ان کے ساتھ تم نے کیا کچھ کہانیاں جوڑ کے رکھی ہیں، اگر ادھر دیکھ لوگے، ادھر نظر احترام اور عقیدت کے علاوہ کوئی اور نظر تمہاری نہیں اٹھ سکے گی۔ بھائیو، یہ سب سے پہلا اللہ تعالیٰ نے یہ کیا، ایسی پیاری شخصیت اللہ کے نبی کو دی ہے، اتنی عظیم شخصیت ہے کہ چاند پہ تھوکنے والا اپنے منہ پر ہی تھوک واپس پائے گا، اللہ کے نبی کی شخصیت مجروح نہیں ہوگی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرا انتظام یہ بھی کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گستاخ رسول کی سزا یہ متعین فرمائی کہ اس کی سزا قتل ہے اسلامی شریعت کی نظر میں، وہ مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو، وہ اسلامی شریعت کو مانتا ہو کہ نہ مانتا ہو، اسلامی شریعت کی نظر میں گستاخ رسول کی سزا قتل ہے۔ تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے، اگر اسلامی شریعت نافذ ہو، اس مسلمانوں کو اگر اختیار حاصل ہو تو یہ ناقابل معافی جرم ہے، اس کی سزا یہی ہوگی کہ وہ اس دنیا سے اپنے جینے کا حق گواہ بیٹھے گا۔ اس کی معقولیت،
ये किस हद तक माकूल हुक्म है, किस हद तक इसमें इंसानियत की भलाई है, इसमें किस हद तक इंसानियत की फलाह व बहबूद है, ये अगर कोई समझना चाहे बड़ी तफसील है, लेकिन आज इसका मौका नहीं। मुख्तसर मैं इतना बता दूं आपको, नबी को नशाना बनाना दरअसल दीन बरहक को नशाना बना है, और दीन बरहक को बदनाम कर देना, झूठ मूठ दीन हक पे इल्जाम लगाना, इंसानियत के सामने हक और इंसाफ की जो एक अल्लाह ताला ने शक्ल रखी है उसको मस्ख कर देना है, बिलवास्ता तौर पर इंसानियत के सामने जो सामान्य हिदायत आया है उसे आप बदनाम कर रहे हैं, और जो आदमी झूठ मूठ ऐसी इल्जाम तराशियां करे उसकी सजा किसी हुकूमत के खिलाफ बगावत से कहीं ज्यादा संगीन होनी चाहिए। इस्लामी शरीयत ने इसी पस मंजर में अल्लाह के नबी की शख्सियत की अजमत और बिलवास्ता तौर पर इस्लामी शरीयत के तहफ्फुज के लिए यह हुक्म दिया, इसलिए इसकी सजा कत्ल है। लेकिन भाइयों, इस्लामी शरीयत ने यह कत्ल का हुक्म जो दिया है वहां जहां मुसलमान बाइख्तियार रहे और ये लोग उस इख्तियार के ताबे रहें, ऐसे किसी मुल्क में जहां हमारा इख्तियार न चलता हो, इस्लामी शरीयत हमें क्या तालीमात देती है, कुछ बातें मैं आइंदा आपके सामने रखूंगा। दूसरा तरीका, तीसरा तरीका जिससे अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम की हिफाजत का इंतजाम किया, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी की शख्सियत जिस कदर ज्यादा मुफस्सल किताबों में लिखी गई है, आपकी शक्ल व सूरत से लेकर, आपके किरदार से लेकर, आपके मुआमलात से लेकर, आपके गुफ्तगू करने के अंदाज से लेकर, तारीख इंसानी में कोई और इंसान नहीं है जिसकी महफूज की गई। और ये चैलेंज याद रखो, मरते दम तक किसी और को यह फजीलत हासिल नहीं होगी कि उसकी हर बात इतनी मुफस्सल लिखी जाए। लेकिन इस सब के बावजूद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई तस्वीर नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई तस्वीर नहीं है। शक्ल सूरत अल्लाह के नबी की मुफस्सल आई है लेकिन कोई तस्वीर अल्लाह के नबी की नहीं। और इस्लामी शरीयत की नजर में नबी की तस्वीर बनाना हराम और नाजायज भी है। इसका एक बहुत बड़ा फायदा क्या है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक वाकया पेश आया। वो होता यह था, अल्लाह के नबी का नाम मोहम्मद है, मोहम्मद का माना काबिल तारीफ इंसान है। अरब के जो मुशरिकीन थे अल्लाह के नबी की मजम्मत करना चाहते तो मोहम्मद का नाम लेकर मजम्मत करते हुए खुद उनका नफ्स उनको मलामत करता, जिसका नाम ही मोहम्मद हो, काबिल तारीफ हो, नाम मोहम्मद रखकर हम मजम्मत कैसे करें। तो उन्होंने अपना दिमाग इस्तेमाल करते हुए कहा, हम मोहम्मद नहीं कहेंगे, हम मुजम्मम कहेंगे, हम मुजम्मम कहेंगे। मुजम्मम क्या है, मोहम्मद का की जिद है, अपोजिट है, काबिल मजम्मत आदमी। अल्लाह के नबी का जिक्र करना होता तो उम्मे जमील अबू लहब की बीवी ये कहती थी, मुजम्ममन अबैना, मुजम्मम पर ईमान लाने से हम इनकार करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अला ताजबून, सही बुखारी की रिवायत है, सहाबा को मुखातब करते हुए कहा, अला ताजबून, क्या तुम लोग ताज्जुब नहीं करते, कैफ सरफल कैफ यसरफुल्लाह अन्नी शतम कुरैश व लानहुम, देखो अल्लाह ताला ने कैसे मेरी मदद की है, ये गाली मुझे देना चाहते हैं लेकिन अल्लाह ताला ने इनकी मजम्मत इनकी बुराई को मेरी तरफ से कैसे फेर दिया, मेरा नाम मोहम्मद है लेकिन ये गाली देते हैं तो मुजम्मम को गाली देते हैं, मैं तो मुजम्मम नहीं हूं, ना नाम का मुजम्मम हूं ना मेरे किरदार का मुजम्मम हूं, मैं तो मोहम्मद हूं, नाम भी मोहम्मद है, किरदार भी मोहम्मद है, सारा का सारा काबिल तारीफ है। वो बुराई करते हैं तो मुजम्मम की करते हैं, इस तरह वो चाह कर भी मुझे नुकसान नहीं पहुंचा पा रहे हैं। सुभान अल्लाह, आज एक सच्चाई है, ये कार्टून बनाने वाले कार्टून बनाकर कार्टून की तौहीन करते हैं तो वो मोहम्मद की तौहीन नहीं कर रहे, कार्टून की तौहीन कर रहे। अल्लाह ताला ने बिलवास्ता तौर पर चाहकर भी उनको मोहम्मद सल्लम तक पहुंचने से रोक लिया है, यह भी अल्लाह ताला की तरफ से एक इंतजाम। अल्लाह ताला ने एक इंतजाम यह भी किया, ऐसी मजम्मत करने वाले चाहते ये हैं कि लोग इस्लाम से मुतनफिर हो जाएं, चाहते ये हैं कि लोग इस्लाम से दूर हो जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने यूं भी हक दिया, अल्लाह ताला ने यूं भी अल्लाह के नबी की मदद फरमाई कि ये लोग जब कभी इस किस्म की कोई मजम्मत की लहर पैदा करते, गुस्ताखी की कोई लहर पैदा करते, वक्ती तौर पर मुसलमानों को तकलीफ होती है, इस्लामी शरीयत की नजर में एक जुर्म अंजाम पाता है, लेकिन अल्लाह ताला शर से खैर का पैदा करने वाला अक्सर उनकी मर्जी के खिलाफ इनकी उठाई हुई हरकतों को दसियों लोगों के कबूल इस्लाम का जरिया बना देता है। तुम तो चाहते थे इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करना लेकिन तुम्हारी हरकतों से अल्लाह ताला इस्लाम को जिंदा करता है। शर्त यह कि उम्मत मोहम्मदिया के लोग इस वाकये का इस्तेमाल उस अंदाज में करें। मैं आगे आपको बताऊंगा क्या करना है। और एक बात यह भी आपको मैं बता दूं कि बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि इसके जरिए मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाएं।
बहुत सारे लोगों का मकसद यह होता है कि मुसलमान को तकलीफ पहुंचाएं, लेकिन अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को इस तकलीफ से भी फायदे का यह रास्ता पैदा किया कि अल्लाह तबारक व ताला ने उम्मतियों के अंदर अल्लाह के नबी के लिए वो मोहब्बत रखी है, वो मोहब्बत रखी है कि बुरे से बड़ा शराबी होगा, कबाबी होगा, बदकिरदार होगा, सब कुछ होगा, लेकिन नबी की शख्सियत में गुस्ताखी होते देखता है, दर्द महसूस करता है, और जो अक्लमंद हैं वो महसूस करते हैं जालिम अगर इस कदर ज्यादा नफरत का इजहार कर रहे हैं तो हमें नबी की मोहब्बत को अपने दिलों में बढ़ाना भी चाहिए। उनकी मर्जी के खिलाफ ये लोगों के दिलों में मोहब्बत भी पैदा करने का सबब भी बन जाते हैं। दसियों रास्ते हैं कि अल्लाह ताला ने शर से खैर को पैदा करके मुशरिकीन के जालिमों के मकासिद को नाकाम करार दिया है। हाजिने गिरामी, वाकिया हुआ, मैं बात आपके सामने बताना चाहता हूं, तारीख इस्लाम में कई मरतबा हो चुका है और अल्लाह ताला ने यूं भी मदद की है कि बसा औकात इंसानों के इख्तियार से ये जालिम बच जाते हैं, इंसानों के इख्तियार से ये जालिम बच जाते हैं। अल्लाह ताला ने अपनी मखलूकात के जरिए भी काम लेकर गुस्ताखान रसूल को सजा दिलवाई है। कई वाकियात हैं अल्लाह के नबी की जिंदगी में, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जालिम ने अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह ताला तेरे जानवरों में से कोई जानवर इस पर मुसल्लत कर दे। अल्लाह ताला अल्लाह के नबी की दुआ के नतीजे में एक सफर में एक शेर आता है, उस इंसान को जिंदा फाड़ के चला जाता है। कई मरतबा ऐसा भी हुआ, इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने अद-दुररुल कामिना के अंदर एक वाकिया नकल किया है कि तातारी जो थे वो तातारियों का सरदार हलाकु खान था, उसकी एक बीवी नसरानी थी, ईसाई थी, तो उस बीवी को खुश करने के लिए उसने ईसाई मुबल्लिगीन को अपने दरबार में जगह दी हुई थी। एक दिन एक ईसाई मुबल्लिग ने भरी मजलिस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना शुरू की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना शुरू की। शिकार का एक कुत्ता वही मजलिस में बंधा हुआ मौजूद था, उस शिकारी कुत्ते ने गुर्राना शुरू कर दिया। लोगों ने तंबीह की, देख रुक जा, बाज आ जा, तेरी इस हरकत पे ये जानवर गीरत में आ रहा है। उसने कहा कि नहीं, उसको मजबूती से बांध कर रखो, उसका मसला मेरी वजह से वो गुस्से में नहीं आ रहा है, असल में वो गीरतमंद जानवर है, मेरी उंगलियों के इशारे से उसे लग रहा है कि मैं उसको डरा रहा हूं, धमका रहा हूं, इसलिए वो गुर्रा रहा है। उसने मुंह फेर लिया, अल्लाह के नबी की मजम्मत करने में फिर शुरू हुआ, तो नतीजा ये निकला कि वो कुत्ता अपना पट्टा तोड़ कर आया, उसका नरखरा पकड़कर उसको झिझोड़ता रहा, वही मजलिस में उसे खत्म कर दिया। अल्लाह ताला अपने नबी के लिए कैसे भी इंतकाम लेगा, और ये भी होगा कि ऐसे बुरे रास्ते से अपने लिए कोई कैरियर बनाने की कोई उम्मीद रखता है, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को ज्यादा दिन तक मोहलत नहीं देता है। भाइयों, मैं ये पैगाम आपके सामने देता हूं, ऐसे वाकियात माजी में हुए, अब फिर हुआ, हमारी ख्वाहिश और दुआ है कि अल्लाह आइंदा कभी ऐसा ना होने पाए, लेकिन अगर कभी आइंदा भी होता है तो याद रखना मेरे भाइयों, दो तीन बुनियादी बातें हमको याद रखनी चाहिए। सबसे पहली बात याद रखो, इख्तियार अगर हमारा चले इस्लामी शरीयत का कानून नाफिज होगा उस आदमी पर, लेकिन अगर इख्तियार नहीं चलता है, जैसे मुर्तद की सजा कत्ल है लेकिन हम यहां नाफिज नहीं कर सकते, शादीशुदा आदमी जिना करे उसकी सजा इस्लाम में कत्ल है, रजम है, लेकिन हम नहीं कर सकते, ऐसे ही अगर इख्तियार ना हो तो यहां भी कानून अपने हाथ में हम और आप नहीं लें, इसलिए कि इससे बड़ा नुकसान होने का डर है, जैसे हमेशा अभी पिछले दिनों भी हुआ कुछ नहीं, जिसने किया नुकसान सारा का सारा मुसलमानों को अब इस वक्त भुगतना पड़ रहा है। एक बात, सजा के मामले में इख्तियार है तो होगा, अगर इख्तियार नहीं है या और बड़ा शर जन्म ले रहा है तो ऐसी सूरत में इस्लामी शरीयत की तालीमात की पाबंदी मुझको और आपको करनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात जो कहना चाहूंगा वो ये, हमारे नौजवान बड़े भोले, हमारे मुसलमान बड़े भोले हैं, ऐसे सोशल मीडिया पर कोई भी इस्लाम पर एतराज की, काबतुल्लाह की बेहुरमती की, कुरान की बेहुरमती की, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी, कोई इमेज बनती है, कोई मैसेज आता है, हमारे अपने मुसलमान खूब ग्रुपों में उसे फैलाते हैं, वो इस जज्बे से फैलाते हैं कि हम इस्लाम का दिफा करना चाह रहे हैं, लेकिन गैर शूरी तौर पर शैतान के हाथ में खेलते हैं कि वो जो मजम्मत उसने की उस गैर मुस्लिम से ज्यादा मुसलमानों ने उसे फैलाया। भाइयों, ऐसी कोई चीज आप तक आती है तो आपका तरीका यह है कि दबा देना चाहिए। मैं एक मिसाल के जरिए देता हूं, अल्लाह ना करे आपके घर में से किसी खातून के साथ कुछ बुरा हो जाए, क्या गली में खड़े होकर मजलूमियत बयान करने के नाम पे आप सारी बस्ती को सुनाएंगे मेरी घर की औरतों के साथ ऐसे और ऐसे और ऐसे हुआ? आप इतने अकलमंद हैं, समझते हैं जो हुआ बुरा हुआ, लेकिन मजलूमियत बयान करने के लिए भी उसका तज़किरा करना दरअसल अपनी जो है
गीरत को बाजार में उछालना है, ऐसे ही समझो। कभी ऐसा नहीं होना चाहिए, चाहे वो इस्लाम के ताल्लुक से काबतुल्लाह की बेहुरमती, कुरान की बेहुरमती, किसी और की बेहुरमती का मामला हो, हम और आपको ये होना चाहिए कि हम ऐसी कोई चीज ना फैलाएं। हाँ, होना ये चाहिए कि आप अगर मुतालिका लोगों तक खबर पहुंचाना चाहते हैं ताकि खिलाफ कार्रवाई हो तो सिर्फ मामला पहुंचाए। आप ये कह सकते थे सिर्फ कि नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की गई है, इतना कहना काफी था। क्या ये जरूरी था कि वो इमेज जो बनी है उसे व्हाट्सएप के ग्रुपों में फैलाए? और बताए भाइयों, आप बताओ किन आंखों से हम वो सब देख पाते? क्या किसी के घर में कोई ऐसा हादिसा हो जाए हम खुली आंखों से देख पाएंगे? फिर कैसे हम, एक तबीयत है लोगों के अंदर, नहीं मैं देखना चाहता हूं उसने क्या बनाया है, मैं सुनना चाहता हूं उसने क्या बोला है, मैं मालूम करना चाहता हूं क्या हुआ है। नहीं, मत जाइए, जरूरत नहीं। हमारे लिए इतनी बात काफी है कि कोई जिम्मेदार इंसान, कोई जिम्मेदार मुसलमान ये बता दे कि अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी हुई है, अगर अमलन हुई है तो फिर उसके सिलसिले में जो कार्रवाई होनी चाहिए उसकी फिक्र करनी चाहिए। और एक बात ये भी कि ऐसे मौके पर आमतौर पर होता ये है कि हमारे मुसलमानों की तरफ से एहतजाज होता है, फौरन होता है। भाइयों, एक बात बार बार इससे पहले भी मैंने कहा, आज फिर एक बात आपके सामने बताना चाहता हूं। जमहूरी मुल्कों में आमतौर पर अपने गुस्से के इजहार के लोग एहतजाज को अपना रास्ता समझते हैं, लेकिन भाइयों इस मामले के अंदर हम और आपको जरा समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए। हमारा मामला यह कि हमसे बहुत सारे लोग एहतजाज करते हैं और एहतजाज करने के बाद दूसरे दिन से अपने घरों के अंदर बैठ जाते हैं, समझते हैं हमने जो है हक अदा कर दिया। नहीं, एहतजाज का नतीजा क्या निकलता है? अब आप देखें हुआ क्या, उस जालिम ने की कार का क्या मामला। होना यह चाहिए था कि हंगामा किए बगैर उसका पीछा करते, उसके खिलाफ कंप्लेंट होती और केस आखिरी मरहले तक लड़ा जाता, जब तक उसे मुजरिम साबित करके सजा नहीं दिलवा दी जाती तब तक उसका पीछा किया जाना चाहिए था। इस मामले में कार्रवाई ना के बराबर होती, इसीलिए देखें बड़े बड़े गुस्ताख दो चार महीनों के बाद, बल्कि बसाओकात दो तीन दिनों के बाद बेल लेकर बाहर निकल आते हैं, फिर वो बड़ी आजादी के साथ घूमते। कार्रवाई वो होनी चाहिए जो मुफीद साबित हो, सिर्फ एहतजाज करके खामोश होकर बैठ गए तो हासिल क्या हुआ? और दूसरे नंबर पर एहतजाज का फायदा क्या होगा? उनके मकासिद में उन्हें कामयाबी मिलेगी, वो मुसलमानों के दिल को दुखाना चाहते हैं, आपकी तकलीफ से उन्हें खुशी मिलती है, आप एहतजाज में निकलते हैं, आप अपनी तकलीफ का इजहार समझते हैं, वो अपनी जगह पर खुश होते हैं कि हमारा तो काम बन गया, कितने लोगों को हमने तकलीफ पहुंचा दी। और ये तीसरा मसला, ये बड़ा अहम मसला है भाइयों, ये हमारे ऐसे सिर्फ एहतजाजात का नतीजा ये है कि छोटे से छोटे गुमनाम किस्म के लोग नबी की शान में, इस्लाम के हक में, कुरान के हक में, काबतुल्लाह के हक में कोई गुस्ताखाना मामला कर देते हैं, उनको मालूम है ज्यादा से ज्यादा चंद दिनों के लिए जेल में रहना पड़ेगा, फिर केस खत्म हो जाएगा, लेकिन हमारा पॉलिटिकल कैरियर बन जाएगा, हमारा अपना पॉलिटिकल कैरियर बन जाएगा। इसी नाम पे ये गुस्ताखियां ज्यादा हो रही, अपनी शनाख्त और अपनी पहचान बनाने के लिए लोग ये सब कुछ करते जा रहे हैं, तो हमें इस पर असर नौ सोचने की जरूरत है। क्या हमारा हर बार इस तरह एहतजाज करके ऐसे गुमनाम किस्म के लोगों का नाम बुलंद कर देना, मशहूर कर देना, क्या यह ऐन इस्लामी तालीमात के मुताबिक है? क्या हमें यह करना चाहिए कि नहीं? इस पर हम और आपको असर नौ गौर करके एक सही तरतीब बनाने की जरूरत है। हमारी समझ में जो बात आती है वो ये कि ऐसे मामलात को ज्यादा उछाला ना जाए, ऐसे मामलात को फैलाया ना जाए, लेकिन वहीं ऐसे जालिमों को छोड़ा ना जाए, ऐसे जालिमों को छोड़ा ना जाए, उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और मामले को ऐसे अंजाम तक पहुंचाया जाए कि अगला इंसान इस किस्म की कोई कार्रवाई करने से झिझक जाए और उससे पीछे हट जाए। यह मामला हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। हाजीने गिरामी, मैं बात को ज्यादा तूल देना नहीं चाहता, आखिरी पैगाम यह देना चाहता हूं। देखो, नफरत करने वाले नबी की शान में इतनी गुस्ताखियां करते हैं, हम मोहब्बत करने वाले नबी के तारुफ के लिए क्या कर रहे हैं? बुराई चाहने वाले अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करने के लिए सारी दुनिया में क्या कुछ कर रहे हैं? इस नबी का सही तारुफ, उसके लाए हुए दीन के पैगाम को दुनिया वालों तक पहुंचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं? क्या ऐसा नहीं हो सकता उन्होंने नफरत फैलाई सोशल मीडिया पे, हम सोशल मीडिया पर, चाहे फेसबुक पर हो, व्हाट्सएप पर हो, या ट्विटर पर हो, या दूसरे जो भी सोशल मीडिया के जराए हैं, और अगर अल्लाह ताला ने दिया है इख्तियार टीवी चैनलों तक, अखबारात तक, या कम से कम अपने पड़ोस के लोगों में, क्या एक ऐसी मुहिम आप चला नहीं सकते कि नबी का तारुफ हम करवाएंगे? जिसकी गुस्ताखी की गई वो कौन था जरा देखो भाइयों, अल्लाह ने नबी को इतनी प्यारी शख्सियत दी है, इंसाफ की नजर से आपको कोई पढ़ लेगा, आपको कोई देख लेगा, नबी को कोई जान लेगा, नबी से मोहब्बत किए बिना नहीं रह पाएगा।
ईमान अल्लाह की तौफीक से मिलता है, आदमी मुस्तहिक हो तो मिला, नहीं तो नहीं मिला। लेकिन इंसाफ पसंद गैर मुस्लिम भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब शख्सियत से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकता। बुराई करने वाले इतना ज्यादा बुराई फैलाने में लगे हों, खैर फैलाने वाले हम और आप इस्लाम की तबलीग, इस्लाम के तारुफ, नबी की शख्सियत का तारुफ करवाने पर मेहनत ना करें तो फिर इससे ज्यादा नाकामी क्या हो सकती। हाजिन गिरामी, मैं बात को और लंबा नहीं करना चाहता, बात लंबी हो ही गई, लेकिन जैसा कि मैंने कहा बात बहुत तफसीली है। मुख्तसर कोशिश की कि आपके सामने ये रास्ता बताऊं कि ये जो हो रहा है इस सिलसिले में हमें सही तरीका क्या अपनाना चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझको और आपको, हम और आपको जो बातें कही गई सुनी गई, कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और एक बात यह भी कि जो भी हमारे जिम्मेदार लोग हैं, जमीयतों के जिम्मेदार हों, कौम मिल्लत के जिम्मेदार हों, उलमा हों या कोई भी, इन सबको आपस में मिलकर ऐसा मामला होना चाहिए कि सूरत हाल यह है, जालिम एक इंसान था, मजलूम आज सैकड़ों हैं, 100 से ज्यादा लोग आज जेल की काली कोठरियों में ठोस दिए गए। इनके साथ सामने इनको जब बेगुनाह बनाकर, बेगुनाह साबित करके बाहर लाना और उनके इस मामले को संभालना, यह हमारी कौमी और मिल्ली जिम्मेदारी बनती है। इसकी भी हम और आपको फिक्र करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला नबी की सच्ची मोहब्बत हम सबके दिलों में पैदा फरमाए। अल्लाह के नबी का सच्चा उम्मती पैरोकार मुझको और आपको बनाए और इस नबी का तारुफ इन दुश्मनों के सामने अच्छे अंदाज में करवाने की हम और आपको तौफीक अता फरमाए। और इस मुल्क की जो आवाम है, अक्सरियत है, जो नबी से नाआशना है, वह ऐसे जालिमों के साथ नहीं है, तो ऐसी आवाम तक भी अल्लाह के नबी की शख्सियत का तआरुफ, आपके पैगाम का तआरुफ, आपके लाए हुए दीन दीन इस्लाम का तआरुफ करवाने के हम और आपको तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।